एक चिड़िया और एक खरगोश दो अच्छे दोस्त थे। वे जंगल के एक बड़े जामुन के पेड़ के नीचे रहते थे। चिड़िया रोज उड़कर दूर दूर से दाने लाती और खरगोश मीठे जामुन इकट्ठा करता। दोनों मिलकर खुशी खुशी खाते और बातें करते। एक दिन तेज बारिश शुरू हो गई। चिड़िया भीगकर कांपने लगी। खरगोश ने तुरंत उसे अपने बिल में जगह दी। अगले दिन धूप निकली तो चिड़िया ने खरगोश को पेड़ पर बने अपने घोंसले में बैठाकर दुनिया दिखाई। दोनों ने समझा, सच्ची दोस्ती वही है जो मुश्किल में काम आए।